الدين الخالد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. علماء کرام, محترم بزرگو, نوجوان ساتھیو, پیارے بچوں, میں چاہتا ہوں کہ آج کی تقریر میں کچھ ایسے پوائنٹس آپ کے سامنے بیان کروں, کچھ ایسی چیزیں آپ کے سامنے بیان کروں کہ رمضان کا استقبال ہم کیسے کریں, رمضان جب شروع ہو ہم رمضان کو کیسے گزاریں, رمضان میں ہم کیا ایسا کام کریں کہ ہمارا رمضان کامیاب ہو جائے. اس پر انشاءاللہ میں ایک مختصر سی گفتگو آپ کے سامنے انشاءاللہ کروں گا. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. تو پہلا کام جو ہمیں اور آپ کو کرنا ہے رمضان کا استقبال, ہمیں سب سے اہم جو چیز ہے جس سے ہمیں اور آپ کو کرنا ہے میرے بھائی, وہ ہے توبہ اور استغفار. بھائی ہم سب گنہگار ہیں, ہمارے گناہوں کی پوٹلی بھری ہوئی ہے اور اللہ کے علاوہ کوئی ہمارے گناہوں کو معاف نہیں کر سکتا اور اللہ سے بچ کے ہم کہیں جا نہیں سکتے. ہم اس کائنات میں کہیں چلے جائیں اللہ کی قدرت سے تو باہر نہیں جا سکتے. اگر اس نے ہمارے گناہوں کو معاف نہیں کیا اور ہم نے اس سے معافی نہیں مانگی تو بھائی ہمیں چھٹکارا کہاں سے ملے گا. میں دو پیغمبروں کی دعا آپ کو یاد دلاتا ہوں. ہمارے باپ آدم نے اللہ سے ایک دعا کی تھی جب اللہ تعالیٰ نے ایک جنت میں ایک درخت جو انہوں نے کھا لیا تھا اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو جنت سے نکالا تھا, اس موقع پر حضرت آدم نے جو دعا کی تھی اس دعا کے الفاظ پر آپ غور کریں. ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اے پروردگار, ہم نے اپنی جانوں کے اوپر ظلم کیا ہے, ہم نے گناہ کر کے نافرمانی کر کے تجھے ناراض کر کے ہم نے اپنی ہی جانوں کے اوپر ظلم کیا ہے. وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا, اور اگر تُو نے ہمیں نہیں بخشا, وَتَرْحَمْنَا, اور تُو نے ہم پر رحم نہیں کیا, لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ, تو اے اللہ ہم خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. میرے بھائی اللہ نے معاف نہیں کیا اور اللہ سے ہم نے معافی نہیں مانگی تو جائیں گے کہاں. آپ دیکھیں پچھلے ایک سال میں کتنی موتیں ہوئی ہیں,
और अचानक मौतें हुई हैं, सांस लेने में तकलीफ हुई, हॉस्पिटल ले जाते जाते आदमी खत्म। रात में अच्छा खासा बोल रहा था, सुबह जनाजे की इत्तला मिली। और आम आदमी ही नहीं, बड़े बड़े उलमा इस पीरियड में गुजरे हैं, बड़े बड़े अल्लाह के नेक बंदे अल्लाह को प्यारे हुए। तो भाई जिंदगी और मौत की कोई गारंटी नहीं है। इससे पहले कि मौत का फरिश्ता हमारे पास आए, हम अल्लाह से माफी मांग लें। गुनाह से बचाने वाला भी वही है और गुनाह को माफ करने वाला भी वही है। अगर हम गुनाह से बचे हैं तो भाई इसमें हमारा कोई कमाल नहीं है। ये ना समझो हम बड़े मुत्तकी हैं, बड़े परहेजगार हैं, हमने फलाना गुनाह नहीं किया, हम फला गुनाह से बच गए। भाई ये आपका कमाल नहीं है, अल्लाह का, अल्लाह की कुदरत है, अल्लाह की तौफीक है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाकया आप कुरान में देखें। यूसुफ अलैहिस्सलाम के ऊपर एक ऐसा वक्त भी आया कि उनके सामने दो रास्ता था। एक रास्ता यह था कि गलत काम कर लें, बदकारी कर लें। अजीजे मिस्र की बीवी गुनाह की दावत दे रही है, मिस्र की औरतें गलत काम करना चाह रही हैं, एक रास्ता तो यह था। और दूसरा रास्ता यह था कि बेकसूर जेल में चले जाएं, बेकसूर कैद में चले जाएं। यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाते हैं, रब्बिस सिजनु अहब्बु इलैया मिम्मा यदउननी इलैह, आय अल्लाह मुझे इस गुनाह के मुकाबले में जेल जाना गवारा है, कैद खाने में जाना गवारा है। अय अल्लाह मुझे कैद प्यारी है, गुनाह प्यारा नहीं है। व इल्ला तसरिफ अन्नी कैदहुन्ना असबु इलैहिन्ना व अकुम मिनल जाहिलीन, और अय अल्लाह अगर तूने अपना कर्म नहीं किया और तूने इन औरतों की चाल को नाकाम नहीं किया तो परवरदिगार मैं इनके जाल में फंस जाऊंगा और मैं जाहिलों में से हो जाऊंगा, मैं तेरे नाफरमानों में से हो जाऊंगा। तो भाइयों रमजान का इस्तकबाल तौबा से करो। इस महीने में खूब गिड़गिड़ा के अल्लाह से तौबा करो, खूब गिड़गिड़ा के अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी मांगो। यह गुनाहों से माफी का महीना है, यह इस्तगफार का महीना है, यह तौबा का महीना है। और एक बात याद रखो, हमारे गुनाह जितने भी हैं सच्चे दिल से हम तौबा कर लें, अल्लाह का वादा है अल्लाह माफ कर देगा। कुल या इबादी अल्लज़ीना असरफू अला अन्फुसिहिम ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, ऐ नबी आप ऐलान कर दें, ऐ मेरे वो बंदो जिन्होंने अपनी जानों के ऊपर जुल्म किया है, ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, तुम अल्लाह की रहमत से मायूस न होना, इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूब जमीया, अल्लाह तुम्हारे सारे गुनाहों को माफ कर देगा। अल्लाह से अगर हम सच्चे दिल से तौबा करें भाई, अल्लाह को हम तव्वाबुर रहीम पाएंगे। सूरह निसा के अंदर अल्लाह ने फरमाया, वमन यामल सुअन अव यज़लिम नफ्सहु थुम्मा यस्तग़फिरिल्लाह यजिदिल्लाह तव्वाबर रहीमा, जो अपनी जान के ऊपर जुल्म करे या कोई गलत काम करे फिर अल्लाह की बारगाह में तौबा करे तो अल्लाह को तव्वाबुर रहीम पाएगा, अल्लाह को तौबा कबूल करने वाला पाएगा, अल्लाह को रहम करने वाला पाएगा। मगर कौन सी तौबा? रमजान में तौबा और ईद में फिर से गुनाह का काम चालू? नहीं, सच्ची तौबा। अल्लाह ने सच्ची तौबा पे हमें माफ करने का वादा किया है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा असा रब्बुकुम अन युकफ्फिरा अन्कुम सय्यिआतिकुम व युदखिलकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, ए ईमान वालों अल्लाह की बारगाह में सच्ची तौबा करो, तौबतन नसूहा करो, ऐसी तौबा कि गुनाह छोड़ने का पक्का इरादा किया जाए, गुनाह के काम से अपने आप को बचाया जाए और आइंदा गुनाह न करने का पक्का अज़्म किया जाए। यह है सच्ची तौबा। यह तौबा नहीं है कि रात में तौबा करें दिन में फिर वही काम करें। तो यह पहला काम हमें और आपको करना है रमजान के इस्तकबाल को, हमें तौबा से रमजान का इस्तकबाल करना है। दूसरा काम, रमजान में मुख्तलिफ इबादतें करते हैं, रोजा रखते हैं, तरावी पढ़ते हैं, एतिकाफ है, शब कद्र की रातें हैं, आखिर में सदक़े फित्र है, ईद उल फित्र की नमाज है। ये जो सारे मसाइल हैं इनको सीख लो भाई, इनको जान लो। ये अल्लाह ताला के यहां हम ये बहाना नहीं कर पाएंगे कि हमें मसला मालूम नहीं था। रोजे के बहुत सारे मसले हैं हमारे भाइयों को नहीं मालूम, किन चीजों से रोजा टूट जाता है, किन से नहीं टूटता है। औरतों के ताल्लुक से कुछ मसाइल हैं, उनको सीखना फर्ज है हम सबके लिए। यह सिर्फ मौलाना लोगों को जानना फर्ज नहीं है, हम सबको जानना फर्ज है।
طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ علم کا سیکھنا, علم سے مراد یعنی دین کی بنیادی چیزوں کو سیکھنا سب کے لیے ضروری ہے. تو روزہ کے متعلق جو مسائل ہیں, اعتکاف کے جو مسائل ہیں, صدقہ فطر کے جو مسائل ہیں, آج ماشاءاللہ کتابیں موجود ہیں, آج آسانی ہے, سب کے ہاتھ میں موبائل ہے, آپ کسی مستند عالم دین کا پورا ایک بیان سن لیں روزے کے مسائل کے اوپر, کن چیزوں سے روزہ ٹوٹتا ہے, کن سے نہیں ٹوٹتا ہے, کون سی چیزیں عوام میں رائج ہیں, غلط ہے رمضان کے تعلق سے. تو رمضان کے مسائل کو سیکھ لیں اس سے پہلے کہ رمضان کا مہینہ شروع ہو, ہم یہ کام کر لیں, کسی مستند عالم دین کا بیان سن لیں یا کوئی اچھی سی کتاب کا مطالعہ کر لیں, رمضان کے احکام ہم سیکھ لیں. تیسرا کام, رمضان کا مہینہ اللہ تعالی کی طرف سے ایک تحفہ ہے. رمضان کے اس مہینے کو ہم فضول کاموں میں نہ گزاریں. اگر ہم واٹس ایپ اور فیس بک اور سوشل میڈیا کا بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں تو اللہ کے واسطے ایک مہینہ آپ اس کو کنارے کر دیں. بھائی اتنی بڑی نعمت اللہ آپ کو دے رہا ہے, اللہ اپنے گناہوں کو بخشوانے کا چانس دے رہا ہے, اور آپ رمضان کی مبارک راتیں, اور بڑے افسوس کی بات ہے میں نے بعض نوجوانوں کو دیکھا کہ وہ عام دنوں میں موبائل پر گیم کم کھیلتے ہیں رمضان میں زیادہ کھیلتے ہیں, عام دنوں میں موبائل میں کم چپکے رہتے ہیں رمضان میں زیادہ چپکے رہتے ہیں. بھائی یہ اس مہینے کی بہت بڑی ناقدری ہے, یہ تو اللہ کو ناراض کرنے والی بات ہو گئی. بھائی شراب پینا غلط کام ہے, لیکن مسجد میں شراب پینا یہ غلط در غلط ہے, یہ بہت بڑا غلط کام ہے. رمضان کے مہینے کو فضول کاموں میں نہ گزارو, رمضان کی قدر کرو. رمضان جنگر چور لوگوں کا مہینہ نہیں ہے میرے بھائی, رمضان نیکیوں میں پیچھے رہنے والوں کا مہینہ نہیں, رمضان نیکیوں میں آگے رہنے والوں کا مہینہ ہے. ہمارے کچھ بھائیوں نے رمضان کو کھانے اور سونے کا مہینہ بنا لیا, خوب کھاؤ اور خوب سو. بعض ہمارے بھائی ہیں وہ انہوں نے معمول بنائے رات بھر وہ کام کریں گے اور دن میں وہ ظہر تک سوئیں گے. بھائی پہلی بات تو یہ کہ یہ فطرت کے تقاضوں کے خلاف ہے یہ طریقہ. رمضان میں ٹھیک ہے ہم سحری کے ٹائم اڑ گئے, جلدی اڑ گئے, فجر پڑھ کے ہم سو گئے, 8-9 بجے تک صبح ہم سوئے رہ گئے, وہ الگ مسئلہ ہے. لیکن بعض ہمارے بھائیوں کا یہ معمول ہے فضول, اچھا کچھ تو کام کرتے رات بھر, کچھ کام بھی نہیں کرتے, ایسے ہی آوارہ گردی رات میں ٹہل رہے ہیں, گھوم رہے ہیں. اچھا کچھ کھانے پینے کی دکانیں بھی ماشاءاللہ رمضان میں رات بھر کھلی رہتی ہیں. ہمارے علی پورہ میں بعض دکانیں ہیں وہ قیمہ کی پوڑی کی بتاتے ہیں کہ وہ رمضان میں رات رات بھر کھلی رہتی ہیں, اور ہمارے نوجوان وہ آوارہ گردی کرتے رہتے ہیں, کھاتے پیتے رہتے ہیں. تو بھائی رمضان کھانے پینے کا مہینہ نہیں ہے, رمضان تو یہی سکھانے کے لیے آیا ہے کہ زندگی کھانے پینے کا نام نہیں ہے, زندگی سونے کا نام نہیں, زندگی کچھ اللہ کے لیے کچھ کرنے کا نام ہے. رات ایسے تو سال بھر ہم رات میں سوتے رہتے ہیں, مگر رمضان میں ہم رات میں ایک ایک گھنٹہ تراویح پڑھتے ہیں, ایسے ہم دن بھر کھاتے پیتے رہتے ہیں, رمضان میں اپنے آپ کو بچائے رہتے ہیں. تو رمضان تو یہی سکھانے کے لیے آیا ہے کہ بھائی کھانے میں پینے میں سونے میں اعتدال سے کام لو, تو یہ رمضان کو فضول کاموں میں مت گزارو میرے بھائی. اور اسی لیے آپ دیکھیں کہ رمضان کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایام معدودات کا لفظ استعمال کیا, گنتی کے چند دن ہیں. کیوں کہا اللہ نے ایسا؟ بھائی یہ 29 دن, یہ 30 دن کب آئیں گے, کب گزر جائیں گے احساس نہیں ہوگا, ان 29 دنوں کو بڑا قیمتی سمجھو, ان کے ایک ایک پل کو قیمتی سمجھو, اور انہیں اللہ کو راضی کرنے والوں میں والے کاموں میں گزارو, انہیں فضول کاموں میں مت گزارو. تو یہ ہم اس رمضان کے مبارک مہینے میں اس بات کا خیال رکھیں, ہمارا ایک منٹ بھی ضائع نہ ہو, سوشل میڈیا سے دور رہیں, اگر استعمال کرتے ہیں صحیح استعمال کریں, کوئی مفید چیز شیئر کر دیں, کوئی عمل کی چیز لوگوں کے درمیان شیئر کر دیں, فضول شعر و شاعری کی باتیں, یوں ہی بلا وجہ چیٹنگ کرنا, یوں ہی بلا وجہ ادھر ادھر کی ویب سائٹ میں لگے رہنا, ان کاموں سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں. رمضان میں خاص طور سے جتنا ہو سکے موبائل سے اپنے آپ کو دور رکھیں. رمضان میں ایک کام اور کرنا ہے ہمیں اور آپ کو, 15-14 گھنٹے ہم بھوکے رہتے ہیں سال میں, ہم بہت کم ایسا موقع آتا ہے کہ ہم اتنے لمبے ٹائم تک بھوکے رہتے ہوں. رمضان میں یہ جو ہم دن بھر بھوکے رہتے ہیں, یہ بھوک ہمیں احساس دلاتی ہے کہ بھائی اللہ کے بہت سارے بندے ایسے ہیں جو مجبوری میں بھوکے رہتے ہیں, ان کے پاس کھانا ہے ہی نہیں, اور یہ کوئی خیالی بات نہیں ہے, یہ میڈیا کی رپورٹیں ہیں, سرکار کی رپورٹیں ہیں کہ ہمارے ملک میں ایک بڑی تعداد ایسی ہے جو رات میں بنا کھائے سو جاتی ہے.
तो भाई उन गरीबों उन भूखे लोगों का एहसास हमें रमजान दिलाता है। रमजान के इस महीने में जब हम भूख से बेताब हो जाएं तो अपने उन भूखे भाइयों का ख्याल रखें और अपने आसपास में अपने पड़ोस में अपने मोहल्लों में हम देखें जो मदद के हकदार हों जो जरूरतमंद हों उनकी हम मदद करें। और हो सके तो एक पाबंदी ये कर ले एक मामूल बना ले कि रोजाना इफ्तार के टाइम कम से कम एक आदमी को इफ्तार जरूर कराए। हमारे यहां इफ्तार भी जो है माशाल्लाह वो शो पीस का मामला बन गया है कि महीने में एक बार हम इफ्तार पार्टी देंगे सारे खानदान वालों को बुला करके, यानी नाम हो जाए कि हाँ बड़ी अच्छी आपने दावत दी थी। भाई नाम के चक्कर में ना पड़ो, एक ही आदमी को इखलास के साथ इफ्तार करा दो। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं मन फत्तरा साइमन कान लहू मिस्लु अजर सौम ही। अगर आपने किसी रोजेदार को इफ्तार कराया तो उस रोजेदार को जितना सवाब मिल रहा है उतना सवाब आपको भी मिलेगा। वला युनकसु मिन अजरिही शई, और उसके सवाब में कोई कमी नहीं की जाएगी, उसको भी उसका पूरा सवाब मिलेगा और सेम उतना ही सवाब आपको मिल जाएगा। तो अगर हम इफ्तार करने बैठे और किसी एक आदमी को हमने साथ में इफ्तार करा लिया तो ये सवाब हमें मिल जाएगा। रमजान में कोशिश करें, और खास तौर से अगर आपके रिश्तेदारों में पड़ोसियों में कोई गरीब आदमी है कोई कमजोर आदमी है उसको तवज्जो दे करके उसको खास तौर से इफ्तार में बुलाएं और उसकी अलग से भी मदद करें। तो भूख का एहसास जो हमें होता है वो ये हमें इस बात पर आमादा करता है कि हम समाज के भूखे लोगों का ख्याल रखें। रमजान शुरू होने वाला है, रोजा हम सब रखेंगे, तरावी इंशाल्लाह पढ़ेंगे। नीयत क्या है आपकी, नीयत क्या है? इस्लाम की बुनियाद तो ईमान की बुनियाद तो नीयत पर है। अगर नीयत यह है कि भाई सब लोग रोजा रखेंगे हम भी रोजा रख लेंगे, हम भी 15 घंटे भूखे रह लेंगे, हम भी मस्जिद में 2-4 दोस्त तरावी पढ़ लेंगे, तो भाई आपकी नीयत ही गड़बड़ है। नीयत यह होनी चाहिए कि रोजे फर्ज हैं, अल्लाह ने हम पर फर्ज किए हैं और ये रोजे हमको रखने हैं, और ये रख करके इंशाल्लाह हम अपने आप को अल्लाह की मगफरत का हकदार बनाएंगे। तरावी की नमाज हम इसलिए पढ़ें कि ये नबी ने हमको सिखाया है, ये तरावी की नमाज नबी ने पढ़ाई है और नबी ने पढ़ने का हुक्म दिया है, हम इसलिए पढ़ रहे हैं ताकि इस तरावी की नमाज के जरिए अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ कर दे। ये सवाब की नीयत, ये अज्र की नीयत, ये जरूरी है। इसीलिए आप गौर करें कि हदीस में जहां भी रोजे का जिक्र आया है, जहां भी तरावी का जिक्र आया है, जहां भी लैलतुल कद्र का जिक्र आया है, वहां नबी ने दो अल्फाज इस्तेमाल किए, मन साम रमजान ईमान वहतिसाबन गुफिर लहु मा तकद्दम मिन ज़म्बिही। जिसने रमजान के रोजे ईमान के साथ रखे और सवाब की नीयत के साथ रखे उसके पिछले तमाम गुनाह माफ हो जाएंगे। नबी ने दो शर्तें लगाई, ईमान होना चाहिए, ईमान के बगैर अल्लाह पर ईमान ही नहीं है, रोजा रखते रहो। बहुत सारे गैर मुस्लिम भी रोजा रखते हैं तो क्या उनको रोजे का सवाब मिलेगा? नहीं मिलेगा। ईमान जरूरी है, ईमान के साथ और सवाब की नीयत के साथ आप रोजा रखें, आप तरावी पढ़ें, आप लैलतुल कद्र में इबादत करें। ये सारे काम ईमान और सवाब की नीयत के साथ होने चाहिए। रमजान में एक अहम इबादत तरावी की नमाज है। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि भाई तरावी की नमाज हम अकेले पढ़ने क्या जरूरत है जमात के साथ पढ़ने की, अकेले पढ़ने हमें सवाब ज्यादा मिलेगा। तो यह बात याद रखें आप कि तरावी की नमाज इमाम के साथ पढ़ने में ज्यादा सवाब है, अकेले पढ़ने में ज्यादा सवाब नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस है कि मन कामा माल इमामी हत्ता यंसरिफा, जो इमाम के साथ क़ियामुल लैल करे, जो इमाम के साथ तरावी की नमाज पढ़े, हत्ता यंसरिफा, यहां तक के इमाम सलाम फेर दे, इमाम नमाज पूरी कर ले, कुतिब लहू क़ियामु लैलतिन, तो उस नमाज पढ़ने वाले को पूरी रात नमाज पढ़ने का सवाब मिलेगा। भाई आपने आधा घंटा तरावी पढ़ी, आपने 1 घंटा पढ़ी, आपने 1.5 घंटा पढ़ी, सवाब आपको पूरी रात क़ियाम करने का मिल रहा है। यह सवाब कब मिलेगा? जब इमाम के साथ आप पढ़ेंगे। अल्लाह ना करे अगर इस बार ऐसा कोई मसला आया, नाइट कर्फ्यू वगैरह लगा दिया गया, मस्जिदों में तरावी पर पाबंदी होगी, तो कोशिश ये करें, पहले तो हम दुआ करें अल्लाह करे ऐसा ना हो, लेकिन अल्लाह ना करे अगर ऐसा हो गया तो हम घरों में कोशिश करें किसी हाफिज को या जिसको कुरान ज्यादा याद हो उसको इमाम बना के तरावी पढ़ें, ये अलग अलग तरावी ना पढ़ें, बल्कि घर में अगर हो सके तो खवातीन का भी पीछे इंतजाम कर लें, वो भी जमात के साथ तरावी पढ़ें। सबके लिए यह हदीस आम है कि अगर कोई इमाम के साथ तरावी की नमाज पढ़े, इमाम के साथ क्याम करे, तो उसको रात भर नमाज पढ़ने का सवाब मिलता है। इसी तरीके से मेरे भाइयों,
रमजान कुरान का महीना है। इस महीने में अल्लाह ताला ने इस कायनात को अपना सबसे बड़ा गिफ्ट दिया है, सबसे बड़ा तोहफा दिया है, और वह है कुरान। शहर रमजान अल्लज़ी उन्ज़िल फीहिल कुरान हुदल लिन्नास वबय्यिनातिन मिनल हुदा वल फुरकान। रमजान के महीने में हमने कुरान को उतारा है, इस मानवता के लिए, इंसानियत के लिए सबसे बड़ी किताब, सबसे अजीम किताब, जो पूरी इंसानियत को सच्चाई का रास्ता दिखाती है, अल्लाह का रास्ता दिखाती है, वो किताब हमें कब मिली है? इसी महीने में मिली है। तो इस महीने को कुरान की तिलावत का महीना बना लो। और यहां मैं गलत फहमी आपकी दूर कर दूं, सही हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन से कम टाइम में कुरान पढ़ने से मना किया, कम से कम 3 दिन में कुरान खत्म करना चाहिए। मगर सहाबे किराम का अमल मौजूद है, ताबेईन का अमल मौजूद है, सलफ सालेहीन का अमल मौजूद है कि रमजान में यह पाबंदी नहीं है। अगर आप रमजान में, अल्लाह ताला आपको तौफीक दे, आप रमजान में 2 दिन में कुरान खत्म कर लें, कोई मसले की बात नहीं, कोई हर्ज की बात नहीं, ये फजीलत वाले अय्याम हैं। हां, जिस रात की फजीलत साबित ना हो, जैसे शबे बारात का मसला है, वो गलत है। लेकिन रमजान के रातों और दिन की फजीलत साबित है, रमजान में आप कसरत से तिलावत करें। अगर आप रमजान में 30 कुरान भी खत्म कर दें, कोई मसला नहीं है, ये सहाबा से साबित है। और आप देखें, हमारे सलफ सालेहीन रमजान में कुरान पर इतनी तवज्जो देते थे कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, जो बहुत बड़े मुहद्दिस थे और जिनसे हदीस सीखने के लिए हजारों किलोमीटर दूर से लोग आते थे, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह रमजान के महीने में अपनी हदीस की मजलिसें बंद कर देते थे। एक महीना में हदीस नहीं पढ़ाऊंगा, एक महीना दरसे हदीस बंद। और इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह जैसा मुहद्दिस रमजान के महीने को कुरान के लिए खास कर देता था और पूरे महीने कुरान की तिलावत करते थे। तो भाई, ये कुरान का महीना है। बड़े अफसोस की बात है, आज हमारे और आपके दरमियान कुरान के साथ जो लापरवाही है और ला ताल्लुकी है, वो रमजान में भी जारी है। बड़ी मुश्किल से हम एक कुरान खत्म करते हैं। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में मुस्तनद रिवाया से ये बात साबित है कि वो रमजान में रोजाना एक कुरान खत्म करते थे। इमाम सुफियान अस्सौरी और इमाम अल अस्वद, ये मुहद्दिसीन हैं, ये 2 दिन में कुरान खत्म करते थे रमजान में। तो भाइयों, रमजान का महीना है। और एक बात मुझे बताओ, दुनिया में जब हम फंसते हैं, हमारे खिलाफ कोई केस हो जाता है और अदालत में जाने का नंबर आता है, तो हम क्या चाहते हैं? हम चाहते हैं कोई अच्छी पैरवी करने वाला मिल जाए, कोई ऐसा सोर्स मिल जाए, हमारी गर्दन छूट जाए, हमारा केस खत्म हो जाए, हम बच जाएं। तो भाई, अगर हमने रमजान में कुरान पढ़ा होगा और कुरान की कसरत से तिलावत की होगी, तो अल्लाह की बारगाह में ये कुरान हमारी पैरवी करने आएगा, ये कुरान हमारी सिफारिश करने आएगा। नबी अकरम फरमाते हैं, इकराउल कुरान, कुरान पढ़ा करो, फइन्नहु याती यौमल क़ियामत शफीअन लिअस्हाबिही, कुरान तुम्हारा सिफारिशी बनकर के आएगा, कुरान तुम्हारी पैरवी करेगा अल्लाह की बारगाह में। और कुरान कहेगा कि अल्लाह, तेरा ये बंदा रातों को कुरान पढ़ा करता था, परवरदिगार तो इसे माफ कर दे, परवरदिगार तो इसे जहन्नम से आजादी दे दे। तो कुरान हमारे हक में सिफारिश करेगा। भाई, कसरत से कुरान की तिलावत करो। मुल्क का माहौल आप देख ही रहे हैं। अभी कुरान की 26 आयतों के मुतालिक मसला आया था, एक बदबख्त ने सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दायर की ही थी। एक दूसरा मसला सामने आया, दिल्ली के अंदर बाकायदा प्रेस क्लब की मीटिंग में, यानी एक जिम्मेदार मीटिंग में, एक जिम्मेदार जो है नशिस्त में, एक गैर मुस्लिम जो है वो हमारे नबी के हक में बदतमीजी करता है, हमारे नबी के कैरेक्टर पर उंगली उठाता है। तो भाइयों, मुल्क का माहौल बेहद खराब हो रहा है और इसको मजीद खराब करने की कोशिशें होंगी। ये वक्त है कि हम सब कुरान के साथ अपना ताल्लुक जोड़ें और कुरान को कसरत से पढ़ें और कुरान को समझें। तो कोशिश ये करें कि रमजान में कुरान को 2 तरीके से पढ़ें। एक तो नॉर्मल तिलावत करें कि जितना ज्यादा पढ़ सकेंगे उतना सवाब मिलेगा, और एक मामूल बना लें, आधा पारा, पाओ पारा, एक सफा, 2 सफा, जितना भी हो सके कुरान को तर्जमा और तफसीर के साथ पढ़ें। अगर आसान तफसीर आपको चाहिए, आहसनुल बयान मौजूद है, अल्लामा सलाउद्दीन यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह की, हर घर में मौजूद है। आप उसमें कोशिश करें कि आधा सफा, 1 सफा, जितना आप कर सकते हो उसका तर्जमा भी पढ़ लें, उसकी तफसीर भी पढ़ लें, कुरान के साथ ताल्लुक अपना मजबूत करें। और यही नहीं, अपने घर की औरतों से भी कहें कि वो कुरान को समझ समझ के पढ़ने की कोशिश करें।
तो दो तरीके की तिलावत करें, एक तो ये कि कुरान को नॉर्मली तिलावत करें और एक समझ के तर्जमा और तफसीर के साथ पढ़े। ये दो अहम काम हमें कुरान के साथ रमजान में करना है। इसी तरीके से रमजान के महीने में हम अपने आप को गुनाहों से बचाएं, अपनी नेकियों को गुनाह के जरिए जाया ना करें। बड़े अफसोस की बात है, हमारे बहुत सारे भाई रमजान में नई सड़क और दाल मंडी पे अपने रमजान की रातें गुजारते हैं। उनका मामूल है, चलो भाई रात में टहलने निकल गए नई सड़क और दाल मंडी। जाहिर है मार्केट और बाजार एक ऐसी जगह होती है जहां बेपर्दगी होती है, बेहयाई होती है, झूठ होता है, फ्रॉड होता है। ऐसी जगहों पे नेकी कम और गुनाह के काम ज्यादा होते हैं। वहां हम अपनी रमजान की मुबारक रातें जाये कर रहे हैं। भाई ऐसा ना करें, अपने गुनाहों के जरिए इस मुबारक महीने में की जाने वाली नेकियों को बर्बाद न करें। रमजान की रात हो या दिन हो, अपने आप को गुनाहों से बचाएं। और ये बात याद रखें कि जो लोग ये गलत काम कर रहे हैं वो हमारे लिए आइडियल नहीं है। अगर कोई रमजान में मोबाइल पर गलत चीजें देख रहा है या रमजान में आवारा गर्दी कर रहा है या मार्केटों में जाके नजरबाजी कर रहा है, वो हमारे लिए आइडियल नहीं है। हमारे लिए आइडियल वो है जो रमजान में रातों में तरावी पढ़ रहा है, दिन में कुरान पढ़ रहा है, अपने काम से लगा हुआ है, फजूल चीजों से बचा, वो हमारे लिए आइडियल है। वला तुति मन अगफलना कल्बहु अन ज़िक्रिना वत्तबा हवाहु वकान अम्रुहु फुरता। अल्लाह ने फरमाया सूरह कहफ़ के अंदर कि उनकी पैरवी मत करो जिनके दिल को हमने गाफिल कर दिया है। जो बुरे लोग हैं, जो गाफिल लोग हैं, जो अल्लाह के नाफरमान लोग हैं, वो उनकी इताअत मत करो, वो हमारे आइडियल नहीं है, वो खुद भी डूबेंगे, हमको भी ले डूबेंगे। तो भाइयों, गुनाह के जरिए रमजान के मुबारक महीने को जाया ना करो, खास तौर से वो गुनाह जो तन्हाई में किए जाते हैं, जो अकेले में किए जाते हैं, ये बड़े खतरनाक होते हैं। ये हमारी नेकियों के कातिल होते हैं, ये हमारी नेकियों को बर्बाद करने वाले होते हैं। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इब्ने माजा की सही रिवायत है, कहते हैं लअअलमन्ना अक्वामन मिन उम्मती यातून यौमल क़ियामति बिहसनातिन अम्साल जिबाल तिहामत बीदन। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि मेरी उम्मत के कुछ लोग कयामत के दिन आएंगे पहाड़ों के बराबर नेकियां लेकर के, और मैं अल्लाह तबारक व तआला उनकी नेकियों को बर्बाद कर देगा, खत्म कर देगा। सहाबी ने पूछा, या रसूल अल्लाह, वो कौन बदनसीब लोग होंगे, नेकियों का पहाड़ लेकर के आएंगे और अल्लाह उनकी नेकियां बर्बाद कर देगा, खत्म कर देगा, कौन बदनसीब लोग होंगे? भाई एक आदमी नेकी नहीं कर रहा है, उसको सवाब नहीं मिल रहा है, कोई अफसोस की बात नहीं। एक आदमी नेकी कर रहा है और सवाब नहीं मिलेगा तो बहुत अफसोस की बात है। तो सहाबी ने पूछा कि अल्लाह के रसूल वो कौन बदनसीब लोग हैं? अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि वो तुम्हारे ही जैसे लोग होंगे, नमाज पढ़ने वाले होंगे, रोजा रखने वाले होंगे। वलाकिन्नहुम इज़ा खलौ बिमहारिमिल्लाह इंतहकुहा, लेकिन ये वो लोग होंगे जिनकी तन्हाई, जिनका अकेलापन, जो बंद कमरे में गुनाह के काम करेंगे, जो तन्हाई में गुनाह के काम करेंगे, जो खलवत में गुनाह के काम करेंगे, जो ऐसे जगह और ऐसे वक्त में जहां कोई देखने वाला ना हो, वहां वो अल्लाह को नाराज करने वाले काम करेंगे। रमजान का मुबारक महीना है और हम नजरों से गुनाह कर रहे हैं। रमजान का मुबारक महीना है, हम जुबान से गुनाह के काम कर रहे हैं। रमजान का मुबारक महीना है, हम पैरों से गलत चीजों की तरफ चल के जा रहे हैं। याद रखो, अल्लाह की अदालत में हमारी आंखें गवाही देंगी, हमारे कान गवाही देंगे, हमारे हाथ और पैर गवाही देंगे, हमारी जुबानें बंद कर दी जाएंगी। अल्यौम नख्तिमु अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। अल्लाह फरमाता है कयामत के दिन हम तुम्हारे मुंह पर मुहर लगा देंगे और तुम्हारे हाथ और पैर गवाही देंगे। हत्ता इज़ा मा जाऊहा शहीदा अलैहिम समऊहुम व अबसारुहुम व जुलूदुहुम बिमा कानू यअमलून। कयामत के दिन तुम्हारे कान गवाही देंगे, तुम्हारी आंखें गवाही देंगी, तुम्हारे बदन की चमड़ी गवाही देगी। दुनिया में कैमरे बने हैं, दुनिया के कैमरे हमारे चेहरे रिकॉर्ड करते हैं, हमारी आवाजें रिकॉर्ड करते हैं, मगर दुनिया में अभी तक कोई कैमरा ऐसा नहीं बना, कोई मशीन ऐसी नहीं बनी जो यहां क्या चल रहा है और यहां क्या चल रहा है उसको रिकॉर्ड कर ले। भाई आदमी के दिमाग में क्या चल रहा है, आदमी के दिल में क्या चल रहा है, कोई मशीन ऐसी नहीं बनी जो उसको रिकॉर्ड कर सके। लेकिन मेरा रब तो वो है जो दिलों में चलने वाले ख्यालात और दिमाग में चलने वाली साजिशों से भी बाखबर है। यालमु खाइनतल आयुनि वमा तुख्फिस सुदूर, वो दिलों में छुपे हुए राज को भी जानता है।
हजरत लुकमान अपने बच्चे से कहते हैं या बुनैया इन्नहा इन तकु मिस्काल हब्बतिन मिन खर्दलिन फतकुन फी सक्रतिन औ फिस समावाति औ फिल अर्दियाति बिहल्ला। एक राई के दाने के बराबर भी कोई चीज किसी चट्टान के नीचे होगी, आसमान में कहीं होगी, जमीन में कहीं होगी, अल्लाह कयामत के दिन उसको भी सामने ले आएगा। उससे कहां बच के जाओगे, उससे कहां बच के जाओगे। तो मेरे भाई, रमजान के इस मुबारक महीने को, वैसे तो साल के 12 महीने हमें गुनाहों से बचना चाहिए, लेकिन स्पेशली और खास तौर से इस महीने में हम अपने आप को गुनाहों से बाज रखें और गुनाहों से अपने आप को दूर रखें। अब आखिरी चीज बयान करके मैं बात खत्म करूंगा। रमजान का और रोजे का जो असल मकसद है वो क्या है? मैंने खुतबे मसनूना के बाद जो आयत पढ़ी थी आपके सामने, या अय्युहल्लज़ीना आमनु كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون। रमजान एक मदरसा है, रमजान एक यूनिवर्सिटी है, एक महीने का एक कोर्स है जिसमें हम रोजा रख करके, तरावी पढ़ करके, तिलावत पढ़ करके मेहनत करते हैं, और जब यह महीना मुकम्मल होता है तो अल्लाह ताला एक डिग्री देता है हमें, और वो डिग्री क्या है? لعلكم تتقون, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, तुम्हारे अंदर अल्लाह का डर पैदा हो जाए, परहेजगारी पैदा हो जाए। ये रमजान के कॉलेज की और रमजान के यूनिवर्सिटी से मिलने वाली डिग्री है मेरे भाई। रमजान शुरू हो रहा है, रमजान जिस दिन खत्म होगा, अपने अपने दिल पे हाथ रख के सोचना और गौर करना कि इस रमजान से क्या हमने तकवा की डिग्री हासिल की। अगर रमजान गुजरने के बाद भी हमारे दिलों में अल्लाह का डर नहीं पैदा हुआ, इसका मतलब कि इस कोर्स से हमने कुछ नहीं सीखा। रमजान हमें तकवा सिखाता है। गर्मी का मौसम है, मार्च अप्रैल और मई का महीना है, हम बेताब हैं प्यास से, वजू करने जा रहे हैं, कुल्ली कर रहे हैं, मुंह के अंदर पानी जा रहा है, बस जरा सा नीचे हलक में चला जाए तो सूखी हलक तर हो जाए, सूखी हलक तर हो जाए। हम रमजान में रोजा रख करके जोहर में भी वजू कर रहे हैं, असर में भी वजू कर रहे हैं, और मगरिब में भी आमतौर से पहले ही वजू कर लेते हैं, तीन टाइम वजू कर रहे हैं। हलक से प्यास, प्यास से हलक सूख रहा है, मगर वो कौन सी ताकत है जो उस पानी को हलक के अंदर जाने से बचा लेती है? पानी मुंह के अंदर गया, वापस चला आया, प्यास से हलक सूखने के बावजूद पानी अंदर नहीं गया। मेरे भाइयों, वो अल्लाह का डर होता है, वो अल्लाह का तकवा होता है, जो हमें उस नाजुक मौके पर भी अपनी सूखी प्यास को तर होने नहीं देता। भूखे प्यासे हैं, घर में कमरे में लेटे हुए हैं, सामने फ्रिज रखा हुआ है, ताजे ताजे केले हैं, अनार हैं, सेब हैं, मिठाइयां हैं, दुनिया भर के लवाजिमात हैं, लेकिन हम भूख और प्यास बर्दाश्त कर लेते हैं, हम उन चीजों के करीब नहीं जाते। रमजान हमें तकवा सिखाता है भाई। तरावी की नमाज में हम खड़े हैं, पैर दुख रहा है, पैर दुख रहा है, लेकिन हम ये मशक्कत बर्दाश्त कर रहे हैं, अय अल्लाह तुझे, तू राजी हो जाए, अय अल्लाह ये एक घंटा आधा घंटा तरावी पढ़ के अगर हमें रात भर क़ियामुल लैल का सवाब मिल रहा है तो अय अल्लाह ये सवाब, ये मुश्किल नहीं है, अय अल्लाह इस सवाब की नीयत से और तुझे राजी करने की नीयत से हम तरावी पढ़ रहे हैं, तो ये तरावी, ये एतिकाफ, ये शबे कद्र की इबादतें, ये रोजा, ये हमें तकवा सिखाता है मेरे भाई। अगर रमजान गुजरने के बाद भी हमारे अंदर तकवा नहीं पैदा हो पा रहा है, अल्लाह का डर नहीं पैदा हो रहा है, हराम चीजों से बचने का जज्बा नहीं पैदा हो रहा है, इसका मतलब कि हमने रमजान से कुछ नहीं सीखा। रमजान हमें यही सिखाता है कि भाइयों, हलाल चीजें अल्लाह के कहने पर हम एक महीना छोड़ देते हैं, खाना हलाल है, पानी हलाल है, बीवी हलाल है, मगर हमने दिन में इन तीनों चीजों से किनारा कशी अख्तियार कर ली, हम हलाल चीजें छोड़ रहे हैं। जब अल्लाह के हुक्म पर हम हलाल छोड़ सकते हैं तो अल्लाह के हुक्म पर हम हराम क्यों नहीं छोड़ सकते? यही मकसद है रोजे का, यही मकसद है रमजान का। तो रमजान शुरू होने के पहले हम ये बात याद रखें कि रमजान हमें तकवा सिखाने आ रहा है, और जिस दिन रमजान खत्म होगा उस दिन हम अपने दिल पर हाथ रख करके जरूर सोचें कि क्या हमने तकवा का दर्स सीखा रमजान से। अगर सीखा बहुत अच्छी बात है, नहीं सीखा तो हमें अपने किरदार पर और अपने गरेबान में हमें झांकने की जरूरत है और अपने किरदार पर नजरसानी करने की जरूरत है। आइए हम अल्लाह से दुआ करें कि ये बरकत वाला महीना जो हम पर बहुत जल्द साया फगन होने वाला है, अल्लाह ताला इस महीने की बरकतों को हम सबको ज्यादा ज्यादा हासिल करने की तौफीक अता फरमाए।
अल्लाह ताला हर किस्म की वबा से, बीमारियों से, वायरस से हम सब की हिफाजत फरमाए। जो हमें बीमार हैं अल्लाह उनको शिफाए कामिल आजिल अता फरमाए। जो हमें अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं अल्लाह उन तमाम अहले तौहीद की मगफरत फरमाए, अल्लाह उन तमाम अहले ईमान की मगफरत फरमाए। अल्लाह हमारे मुल्क के हालात को भी दुरुस्त कर दे। अल्लाह जालिमों के जुल्म से, शरीरों के शर से हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह हमारे दीनी इदारों की हिफाजत फरमाए। आप देखें मदारिस के लिए कितना बड़ा मसला है। पिछले साल रमजान में लॉकडाउन था, आप जानते हैं जितने ये छोटे छोटे मदरसे हैं चाहे बड़े मदरसे हैं, रमजान में जो जकात और चंदे मिलते हैं उसी से ये मदरसे चलते हैं। पिछले साल कितने छोटे छोटे मदरसे बंद हो गए और इस साल फिर रमजान में जो हालात हैं, अब जाहिर है सफर वगैरह तो लोग कर नहीं पाएंगे, तो इन मदरसों के लिए बहुत बड़ा मसला है भाई। तो दुआ करें अल्लाह ताला इन मदारिस के साथ आसानी फरमाए। ये हमारे दीन के किले हैं, यहीं से हमारे उलमा तैयार होते हैं, यहीं से हुफाज तैयार होते हैं, यहीं से मुस्तकबिल के दाई तैयार होते हैं। ये इदारे अगर बंद हो गए, ये इदारे अगर टूट गए मेरे भाई, तो हमारी कमर टूट जाएगी। तो दुआ करें अल्लाह ताला इन इदारों के साथ आसानी फरमाए, हमारे उलमा के साथ आसानी फरमाए। कारोबार का भी बड़ा मसला है, लोग के हालात थोड़े अच्छे हुए थे फिर लॉकडाउन के आसार नजर आ रहे हैं, फिर जो थोड़ी सी खुशहाली आई थी अब फिर वो परेशानी में बदलती नजर आ रही है। अल्लाह हम सब के रिस्क में बरकत अता फरमाए, अल्लाह हम सब की रोजी रोटी में बरकत नसीब फरमाए, कारोबार में आसानी फरमाए, अल्लाह कर्जों से हमें बचाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन दुनिया और आखिरत दोनों जहान की कामयाबियों से हम सबको नवाजे। जब तक दुनिया में जिंदा रहें इस्लाम पर जिंदा रहें और खात्मा हम सबका ईमान पर हो, आमीन। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।